मैं जो कविता या व्यंग आपके सामने प्रस्तुत करने जा रही हूँ वो संबंधित है जिन्होंने इस संसार को जन्म दिया, मतलब माँ से। लेकिन पता है, माँ के जीवन में भी एक ऐसा पड़ाव आता है जब मतलब उन्होंने जिस चीज की अपेक्षा नहीं की होती है वो चीज उनको देखने को मिलती है, वो चीज उनको सहन करना पड़ता है। और माँ और पिता ऐसी चीज है जो अपने बच्चे की जुल्म को भी बड़े आराम से सह लेते हैं। तो इसी से संबंधित मैं कुछ व्यंग की लाइनें आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। तो अब हम शुरू करते हैं। ऊपर जिसका अंत नहीं, ऊपर जिसका अंत नहीं उसे आसमां कहते हैं, जहां में जिसका अंत नहीं उसे माँ कहते हैं। धन्यवाद। माँ बाप की आंखों में आंसू, माँ बाप की आंखों में आंसू दो बार आते हैं। पहला लड़की घर छोड़े तब, और दूसरा लड़का मुंह मोड़े तब। पर याद रखना, जिस दिन तुम्हारे कारण माँ बाप की आंखों में आंसू आते हैं, उस दिन तुम्हारा किया सारा धर्म आंसुओं में बह जाता है। घर में माँ को रुलाए, घर में माँ को रुलाए और मंदिर में चुनरी उठाए, घर में माँ को रुलाए और मंदिर में चुनरी उठाए। याद रख, मंदिर की माँ तुझसे खुश तो नहीं लेकिन खफा जरूर होगी। जब छोटा था माँ की शस्या को गीली रखता था, और अब बड़ा हुआ तो माँ की आंखें गीली रखता है। हे पुत्र, एक बात बता, तुझे क्या माँ को गीलेपन में रखने की आदत हो गई है? उसके बाद है कि जिस मुन्ने को माँ बाप ने बोलना सिखाया, आज वही मुन्ना बड़ा होकर माँ बाप को मौन रहना सिखाता है। ये पता है कौन सी बात है? इस बात को मैं एक शायरी के माध्यम से आपको बताती हूँ कि ये तो वही बात हो गई, हमने ही अदा की थी पत्थरों को धड़कने, बोलने जो क्या लगे हम पर ही बरस पड़ी। जिस मुन्ने को माँ बाप ने उंगली पकड़ के चलना सिखाया, आज वही मुन्ना बीच राह में अपने माँ बाप को छोड़ देता है। माँ बाप को वृद्धा आश्रम में रखने वाले ए युवक, तनिक सोच, उन्होंने तुझे अनाथ आश्रम में नहीं रखा, कहीं उस भूल की सजा तो नहीं दे रहा। पर याद रख, सोच ले, समझ ले, समय का चक्र एक बार दोबारा घूमेगा ही घूमेगा, ये संसार का नियम है। और जब वो चक्र तेरे नजदीक आएगा तब तू अपने आप को अकेला पाएगा। उस टाइम पे तू खोजेगा कि काश कोई मेरे पास होता, लेकिन उस समय तुझे कोई नहीं मिलेगा, तब तू पछताएगा। इसीलिए सोच समझ ले ए मनमूढ़क, बाद में तू पछताएगा। इसी के साथ माँ वो हस्ती है जिनके कदमों के नीचे जन्नत है। इसीलिए जन्नत की चाह में या जन्नत की तलाश में कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं है। माँ के कदम को चूमिए, आपको जन्नत यहीं मिलेगा। और अब बस छोटी सी कुछ पंक्तियां हैं, मीठी मीठी पंक्तियां हमारी माँ के लिए। माँ शब्द है छोटा काफी, काम है जिसका देना माफी। माँ शब्द है छोटा काफी, काम है जिसका देना माफी। आंखों में ममता का सागर, भाग्यशाली हूँ ऐसी माँ को पाकर। गोद में रखकर जिसके सिर भूल जाती मैं सब फिर, गोद में रखकर जिसके सिर भूल जाती मैं सब फिर। भाई से ज्यादा प्यार करे वो, बहन से ज्यादा दुलार करे वो, मेरी खुशी में जो है खुश, दूं ना कभी मैं उसको दुख। धन्यवाद। बहुत बढ़िया।